बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। अच्छा, ये इंस्टा का पेज है। इस पेज का नेम इमेजिनेशन प्लानर है। इनके जो ऑनर है उनका नेम आमना है। इन्होंने रिसेंटली जो वो अपना ये बिज़नेस स्टार्ट किया है रावलपिंडी और इस्लामाबाद में फ़िलहाल ये हैं। इंशाल्लाह बाकी सिटीज़ में भी आ जाएगा। आपका कोई सा भी इवेंट हो, ये अच्छे तरीके से जो है वो उसको मैनेज कर सकते हैं। डिनर्स भी मैनेज कर सकते हैं, रिसेप्शन, निकाह, मतलब कुछ सा भी इवेंट हो अच्छे तरीके से जो है वो उसको मैनेज कर सकते हैं। इस पेज की इतनी अच्छी डिकोर है ना, इतनी अच्छी डेकोरेशन है कि मुझे एस्थेटिक वाइब्स आ रही हैं। कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी और बाकी डिटेल्स भी ऐड कर दूंगी। आप इनको मेल भी कर सकते हैं। इस पेज को लाजमी आपने सपोर्ट करना है। थैंक यू।